हाय फ्रेंड्स, मैं MKF टेक्निकल से बोल रहा हूं। दोस्तों, आप लोगों के लिए एक वीडियो लेके आया हूं जो कि 200 वाट RMS मोनो एम्पलीफायर एंड 200 प्लस 200 मोनीटर साउंड बॉक्स है। आप देख रहे होंगे किस तरह का ये साउंड बॉक्स है। और बॉक्स के पहले आप लोगों के मन में कई बार ख्याल आया होगा, ये PVC पाइप 4 इंच PVC पाइप है, ये किस लिए दिया जाता है। दोस्तों, ये बेस को कंज्यूम होने के लिए दिया जाता है। तकरीबन 8 इंची लंबा ये बेस पाइप आपको मिलेगा जो अंदर से नेट लगा होता है, और ताकि इसमें किसी भी तरह का कॉकरोच या फिर रैट वगैरह अंदर में ना जा सके जो आपका स्पीकर बर्बाद कर दे। और स्पीकर फुल कंप्लीट होने के बाद में ऐसा दिखता है जो कि यहाँ पर देख रहे हैं। और मैं आपका समय बर्बाद न करते हुए हमारे ये देख रहे हैं MKF हमारे दुकान का ब्रांडिंग है, जो माँ कामाख्या फर्नीचर के नाम से हो गया। दोस्तों, ये मास्टर वॉल्यूम है और ये टोन हो गया हाई फ्रीक्वेंसी, ये मिड हो गया और ये बेस हो गया। तो और दोस्तों, उससे पहले आप जानते हैं कि ब्लूटूथ मार्केट में जितने सारे भी होते हैं वो सभी चाइनीज होते हैं, इसलिए उनके ऊपर में कोई भरोसा नहीं होता है कब डिस्पैच ये बेकार हो जाए। तो इस वजह से मैं यहाँ पर ऑक्स केबल डाल के रखा हूँ माइक पिन के द्वारा। और चलिए हम NCS को प्ले करते हैं। तो हमने NCS को प्ले किया और सेटअप को ऑन करते हैं। आप देख रहे होंगे मैं ये अभी 0%, ये 1% मैं बोल रहा हूँ। आप लोग हेडफोन कृपया लगा लें और ये बेस क्वालिटी आप देखें कि कैसा है। एम्पलीफायर अभी भी कंप्लीट नहीं हुई है, फिर भी मैंने सोचा कि चलो एक मैं वीडियो फुल साउंड टेस्ट का वीडियो बना देता हूं। इसमें बहुत सारा काम वर्किंग नहीं बचा हुआ है, सिर्फ ब्लूटूथ ऐड करना है और इसका कुछ हैंडल वगैरह लगाना है जो एम्पलीफायर का है, वही बाकी है और सभी चीज़ कंप्लीट हो चुका है। तो मैं अंदर से जैसा कि आप लोग को पहले ही दिखा चुका था, और हमने जो ये वीडियो है तो जब फुल कंप्लीट हमारा बॉक्स कंप्लीट हो चुका था, इसीलिए हमने सोचा कि चलो मैं साउंड टेस्ट करा देता हूं। तो साउंड टेस्ट होने के बाद आप लोगों को इसका साउंड क्वालिटी कैसा लगा हमें बताइए कमेंट करके। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर होता है, अगर किसी भी तरह का एम्पलीफायर बोर्ड या फिर हैंडमेड कैबिनेट दोस्तों चाहिए हो तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे या फिर मैसेज करें। हमारे यहाँ जितने भी एम्पलीफायर बने होते हैं सभी हैंडमेड कैबिनेट में होते हैं। आप चाहेंगे अगर तो हम आपके लिए मार्केट कैबिनेट जो होता है मेटल कैबिनेट उसमें भी बन सकता है, बट हम वो इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि हम अपने हाथों से कैबिनेट बनाते हैं। कैबिनेट आपको जिस टाइप का भी चाहिए हो मैं आपको बना के प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो एक बार साउंड का मज़ा लीजिए। दोस्तों, आशा करता हूँ कि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं तो उससे हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए आगे और भी अच्छे वीडियो